नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अशोक। आशा करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे। आज हम क्रूप खांसी किसे कहते हैं अथवा क्रूप खांसी क्या है, इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। इसकी खास लक्षण क्या है, इसकी दवाएं क्या हैं। तो आइए चलते हैं हम खांसी के बारे में। क्रूप खांसी, इस रोग को आम चाल की भाषा में हम इसे कुकुर खांसी कहते हैं। इस खांसी में लैरिंक्स में सूजन हो जाता है। इसकी कुछ खास लक्षणें हैं। गला रुध सा जाता है, बुखार, घबराहट, सांस बंद हो जाना, हवा के लिए छटपटाना, चेहरा लाल पीला पड़ जाना, गले की नसें फूल जाना आदि इसकी खास लक्षणें हैं। इसकी कुछ खास मेडिसिन है। बिना ठंड लगे किसी भी कारण से अचानक खांसी की लहरी सी आए तो हम उसे बेलाडोना 30 पोटेंसी दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। बच्चों को 4-4 ग्लोबुल्स दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। जब रोग दिन के 3 बजे बढ़े, छाती में खिंचन एवं ऐंठन हो, पानी पीने से आराम आए तो हम कुप्रम मेटालिकम 30 पोटेंसी दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। बच्चों को 4-4 ग्लोबुल्स दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। जब रोग सुबह 3 बजे बढ़े, फेरिंक्स में खुश्की एवं सुई चुभने का सा दर्द हो तो काली कार्ब 30 पोटेंसी हम दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। बच्चों को 4-4 ग्लोबुल्स दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। जब रोग सुबह एवं ठंड के समय बढ़े, ढीला बलगम, घरघराए, खांसी के कारण दम घुटे तो हम हिपर सल्फर 30 पोटेंसी दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। ठंड एवं नहाने से रोग बढ़े, हाथ पैर बर्फ की तरह ठंडा हो तो ऐसी परिस्थिति में हम कैलकरिया कार्ब 30 पोटेंसी दिन में 3 से 4 बार हम देते हैं। ये सारी दवाएं आप लक्षण अनुसार मिलाकर ही दें तो अच्छा होगा। अगर ये दवा देने के बावजूद भी अगर आपका रोग लक्षण सुधार की ओर अगर नहीं जा रहा है तो ऐसे में आप किसी योग होम्योपैथिक चिकित्सक से आप परामर्श ले सकते हैं। आई होप आपको पसंद आया हो तो आप लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब अवश्य करें। किसी भी तरह का अगर आपका सुझाव है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आपको विशेष जानकारी के लिए काठमांडू में खोज होम्यो फार्मा से आप संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ आपसे हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।